अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मकामी मालूमात के साथ मैं हूँ अदील। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा अमीन गंडापुर ने कहा कि कालाबाग डैम ना बनाना मुल्क और आने वाली नस्लों के साथ ज़्यादती है। यह मनसूबा सियासत की नज़र हुआ, हालांकि पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा सबको इससे फ़ायदा होगा। मसाइल बातचीत से हल किए जाए। उनका कहना था कि सैलाब पर सियासत नहीं होनी चाहिए। पंजाब को मदद की पेशकश भी की। मुल्क में आईन व कानून का वजूद ख़त्म हो चुका है और सिर्फ इंतकाम की बाजी चल रही है। गवर्नर केपी को सियासत से बाज आने का पैगाम भी दिया। बसूरत दिगर इक़दाम किया जाएगा। नहीं है मैं अपनी कोई सियासत कर रहा हूँ या मेरे कोई सुबाइयत के चक्कर में मैं पूरे पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकता, पूरे पाकिस्तान के फायदे को पीछे नहीं धकेल सकता। जब पाकिस्तान का फायदा है तो पाकिस्तान के फायदे को पीछे नहीं धकेला जा सकता किसी की अपनी जाति या सुबाइयत या छोटे लेवल की किसी तरह की कंसर्न की वजह से। मेरा ये मौक़िफ़ है कि तमाम को अपने हकूक के मुताबिक तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करके और मुतमईन करके वाटर राइट्स के डॉक्यूमेंट्स के हक के मुताबिक सबको आप मुतमईन करके काला बाग डैम जैसा प्रोजेक्ट अपने बच्चों के लिए, अपनी नस्लों के लिए, पाकिस्तान के लिए आपको करना चाहिए। DGPDA में इरफान अली ने कहा कि हेड संगनाई पर पानी की सतह बढ़ी तो अगले 6 घंटे इंतहाई अहम होंगे। सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्के है, जबकि बड़ा रेला 5 सितंबर को पंजंद और 6 या 7 सितंबर को सिंध में दाखिल होगा। उन्होंने बताया कि अब तक 3243 देहात मुतासिर और 24 लाख से ज़ायद अफराद मुतासिर हो चुके हैं। शहरी आबादी को बचाने के लिए बंदों में शगाफ डालने जैसे इक़दामात भी किए जा सकते हैं। मिंशनाबाद में दरिया सतलुज में तूफानी बारिशों और बुलंद तरीन सतह के बायस हिफाजती बंद टूट गए। इस हवाले से मजीद तफसील बताएंगे रिपोर्टर मोहम्मद इस्माइल। जी इस्माइल, बताइए कि इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, इस वक्त दरिया सतलुज के मकाम पर मौजूद हूँ। पानी की आबी जारियत का मुसलसल सिलसिला है वो जारी है, जिसकी वजह से दरिया सतलुज बाबा शमस कवरेज के थ्रू यहाँ पर जो हिफाजती बांध है वो टूट चुके हैं। यहाँ के जो मुतासरीन हैं वो अपनी मदद आपके तहत यहाँ से नकल मकानी करते नजर आ रहे हैं। इनसे बात करते हैं कि क्या इंतजामिया या इनको रेस्क्यू करने के लिए कोई नहीं आया? अस्सलाम वालेकुम भाई। जी वालेकुम सलाम सर। अच्छा, कहाँ जा रहे हैं आप? हम नशारा शरीफ। ये क्या, क्यों, किस लिए जा रहे हैं? ये पानी सैलाब आया हुआ है इसलिए। सैलाब आया? हाँ जी। अच्छा, आपको यहाँ पर कोई भी रेस्क्यू करने नहीं आई थी? जी सब मिले हैं, लेकिन हमने कल उधर रख दिया था रोड पे, आज आगे जा रहे हैं। अच्छा, आज आप यहाँ से नकल मकानी करके किसी दूसरे महफूज मकाम पर जा रहे हैं? हाँ क्योंकि जी। इधर सैलाब का पानी आ चुका है। हाँ जी, बहुत ज्यादा खतरा है इसीलिए आगे जा रहे हैं। अच्छा, यहाँ के जो ये बस्ती है मुकम्मल तौर पर पानी आ चुका है? हाँ जी, बहुत ज्यादा पानी आ चुका है। कितने लोग यहाँ से जो इस वक्त तक नकल मकानी कर चुके हैं? यहाँ पे तकरीबन करोड़ों की तादाद। सभी चले गए? सभी चले गए यहाँ से, बस्ती सब अच्छा, छोड़ के चले आपका गए। जो माल मवेशी है वो कहाँ? वो हमने बाहर भेज दिया। भेज दिया? पहले भेज हाँ दिया? जी, और अभी दूसरे शहर। अभी मजीद भी पीछे सामान पड़ा है कोई आपका? हाँ जी, बहुत ज्यादा नुकसान होने वाले पड़े हैं सामान। अच्छा, क्या कहना चाहेंगे वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहबा से? मरियम नवाज साहबा से ये कहना चाहते हैं कि हमें कोई ऐसा फंड दिया जाए, सिर्फ एक बांध दिया जाए जो हमें महफूज रखे। अच्छा, एक जो सतलुज का बांध है वो ही दिया जाए महफूज रख हाँ सके। जी, बगैर रिज़्क तो रब दे रहा है, जो लेके आना नसीब में। सही बात। मोहम्मद इस्माइल हमें अपडेट कर रहे थे। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की हिदायत पर पंजाब पुलिस का सैलाब मुतासरा अजला में रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जारी है। IG पंजाब के मुताबिक अब तक 2,57,000 से ज़ायद अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल किए गए, जबकि 3,20,000 से ज़ायद मवेशी भी बचा लिए गए। 15,000 से ज़ायद अहलकार, 700 गाड़ियाँ और 40 कश्तियाँ ऑपरेशन में हिस्सा ले रही हैं। मुतासरीन को रिलीफ कैंपों में सिक्योरिटी, खुराक और ज़रूरी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। साहिवाल में कोट फाजिल का ज़मीनी रास्ता सैलाबी पानी से मुनक़िता हो गया। इस हवाले से मज़ीद तफसील बताएंगे रिपोर्टर राना सदाम हुसैन। जी सदाम हुसैन, बताइए कि इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोट फाजिल मौजूद है, हड़प्पा का इलाका है, थाना हड़प्पा का इलाका है, मुराद के काठिया का भी ये नवाई इलाका है जी। यहाँ पे मौजूद है, इनका ज़मीनी रास्ता जो कट चुका है। मेरा कैमरा मैन आपको दिखाता है कि जो पानी का सैलाबी पानी का जो रेला है उसकी वजह से इनका रास्ता बंद हो चुका है। यहाँ पे वो जो कश्तियाँ ना, जो हवा में कश्तियाँ चलाई जा रही हैं, वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा, ये मुतासिर लोग हमारे साथ मौजूद हैं। हम आपको वो कश्तियाँ दिखा रहे हैं जो इनकी इमदाद के लिए पहुँची हैं यहाँ पे। और यहाँ पे एक रेस्क्यू 1122 की शायद कश्ती है, वो भी किसी और इलाके में। तो ये लोग बेचारे सुबह से इनका जो ज़मीनी रास्ता कट गया। मुतासिरीन का कहना है कि हमने टेलीफोन भी किए, हमारी इमदाद के लिए कोई नहीं पहुंचा। स्पेशल टीवी की टीम पहुंची है यहाँ पे, हम आपको दिखाते हैं वो मसाइल जिन मसाइल में ये लोग घिरे हुए हैं, जो मुश्किल आफात आई हुई हैं। तो जो मुश्किल में लोग हैं उनसे जानते इस हवाले से कि क्या ज़िला इंतज़ामिया या कोई मकामी सियासतदान इनके पास पहुँचा है या बस वोटों की गरज से हैं। ये सैकड़ों में लोग हैं जो इस वक्त जिनके घर दरिया की नज़र हो चुके हैं, उनसे इस हवाले से जानते हैं। सर जी इत्थे कोई भी रैक्सी वाला नहीं आया, ए देख लो चार फेरे कोई बेड़ी नहीं नजर आती ते कोई मसला नहीं। कोई ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਨਾ ਕੋਈ ਇਮਦਾਦ ਆ ਪਾਣੀ ਵੇਖ ਲਓ ਕਿਨੇ ਹਰ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਮਦਦ ਆਪ ਦੇ ਤਹਿਤ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਨਾ ਕੋਈ ਰੈਕਸ, ਨਾ ਕੋਈ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਾ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਰੈਕਸੀ ਵਾਲਾ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਬੇੜੀ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮਦਦ ਆਪ ਦੇ ਤਹਿਤ ਮਾਲ ਵੀ ਕੱਢ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੋੜੀਆਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਜੋ ਵੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਹੁਣ ਟੁੱਟੇ ਖਲੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਫੱਟੇ ਰੱਖ ਕੇ ਤੋਂ ਟੱਪ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਇਮਦਾਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇੱਥੇ ਨਾ ਕੋਈ ਪੁਲਿਸ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਮਹਿਕਮੇ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਕੋਈ ਹੈ ਹੀ नहीं। हर बंदा अपनी सपोर्ट आप ही अल्लाह दी आस्ते मदद कर रहा है। तो मेहरबानी करे कोई मरियम नवाज या कोई आके थे ना बेचारे की सपोर्ट करे। फसलें भी तबाह हो गई, हर चीज खत्म हो गई, भी कट गया, फसलां ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। 1122 ਤੇ ਮੈਂ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਤ ਤਕਰੀਬਨ ਮੈਂ ਉਸ ਵਕਤ 3 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸੀ, ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਆਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਸਾਨੂੰ ਇਮਦਾਦ ਦਿਵੋ, ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਆਸਰਾ। ਇਹ ਕੋਟ ਫਾਜ਼ਲ ਟਿੱਬਾ ਖਾਨ ਦਾ ਜਗ੍ਹਾ, ਮੁਰਾਦ ਕੇ ਕਾਠੀਆ ਵੀ ਡੁੱਬ ਗਿਆ, ਬੁੰਗਾ ਬਾਬਲ ਵੀ ਡੁੱਬ ਗਿਆ, ਕੋਟ ਦੂਸਰਾ ਦਾਦ का ठट्टा भी डुब गया। चारों तरफ सानू पानी ने घेर लिया, लेकिन साढ़े तक कोई एक बंदा भी 111 का नहीं आया, कोई बंदा भी। फोन भी किए ने, एक मैं नहीं कॉल की, किन्नियां बंदे ने कॉलां कीतियां ने, साढ़े इमदाद वास्ते कोई भी नहीं आया। कित्थे गए हुण वो जेड़े बड़े बड़े नारे लांदे सी, सानू गरीब आवाम दा नहीं पता मरियम नवाज कित्थे मर गई, हुण नहीं पता की साढ़े दिलों के जिन्हों लगे ना जिथे अग बले उत्थे सड़दी हुई जगह है। मरियम नवाज नूं की पता भी साढ़े दिलों के की बीतती पई है। मरियम नवाज दे अगर राईवंड का महल डिगे ना, मरियम नवाज नूं फिर पता लगे भी साढ़े दिल ते की बीत रही है। साढ़े माल गए, साड़ी फसलां गईयां, साढ़े की बचिया साड़ा। असी गुजारिश करांगे मेहरबानी करके सानू कोई ना कोई इमदाद तो दी जाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने कल मुराद का काठिया से लेके कुतुबशाना पुल तक कवरेज किया मुख्तलिफ देहातों की। हमने कल कहा निशानदेही की थी कि ये देहात कल तक डूब जाएंगे। सारा एक ड्रामा बाजी है। फोटो सेशन से बाहर निकले वज़ीर आला साहिबा, इनका ये महल है, इनके महल हैं, जो महल गिर गए, इनके बच्चे बेसहारा होकर सड़कों पर आ गए लोग। ये कोई मतलब भिखारी लोग नहीं है हमारे साथ, ये जिम्मेदार हैं, ख़ानदानी लोग हैं। और हम जो मुराद के काठिया का मुलक्का इलाका है वहाँ पर मौजूद हैं। और शर्म आएगी और लम्बा फिक्रिया है ज़िला इंतज़ामिया के अफसरान के लिए कि मतलब जी कि हम कहें कि हुकूमत के खिलाफ एजेंडा चल रहा है जी, ये मीडिया वाले जी हमें मतलब हुकूमत को गिराना चाह रहे हैं। हम हुकूमत नहीं गिरा सकते, लेकिन लम्बा फिक्र हम इनकी आवाज़ हैं, इनकी आवाज़ के लिए हम यहाँ पहुँचे। खुदा का वास्ता वज़ीर आला साहिबा जो ज़िला इंतज़ामिया के अफसरान हैं उनको कहें फ़ोटो सेशन से बाहर आएँ, फ़ोटो छोड़ें, इनकी मदद करें। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की विजन के तहत शदीद मुतासरा इलाकों में सीवरेज निज़ाम की बहाली का फैसला। शेखुपुरा, ननकाना साहब और गुजरात में सीवरेज की तश्कील और दुरुस्ती होगी। सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मेंगल की ज़ेर सदारत इजलास में DG वासा को मुतासरा इलाकों की निशानदही और मुकम्मल रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की गई। तरजीही बुनियादों पर फंड्स की मंजूरी के लिए समरी वज़ीर आला को अरसाल कर दी गई। दरिया सतलुज में ऊंचे दर्जे के सैलाब से हज़ारों अफराद बेघर और मुतासरीन मुश्किलात का शिकार हैं। इस वाले से मज़ीद तफसील बताएंगे मिंशनाबाद से चौधरी मोहम्मद इस्माइल। जी इस्माइल, बताइएगा इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है? कोई चीज़ भी नहीं है। साढ़े को नहीं तुम दसी जाना भी समान वगैरह चक के फोटो बना के उल्टा फिर वो जेडे इंतजामिया के बंदे जेडे भी आते हैं वो सानू यहाँ कहते हैं जी चार पाइयाँ लियाओ जी, कुर्सियाँ लियाओ जी, और पट्ठे अपना साढ़े वास्ते चाय बनवाओ जी, खाना बनाओ जी। असी खुद अगे साढ़े हालात जेडे तुम वेख रहे हो, साढ़े जानी माली नुकसान वगैरह सारा हो चुका है असी, लेकिन इस मामले के आके साढ़े कोई कंप्रोमाइज हुकूमत नहीं। शाम को इधर यह तीसरा दिन हो चुका है। कल का ये शमश वाला बांध टूट गया है और इधर बहुत तेज फ्लो है। और कल रात को 4 बजे हमारा इंजन बंद पड़ा है।
हमने काफी काले किए हैं, एसी साहब को भी काले किए हैं, ऊपर भी काले किए हैं, MNMP को साहब को भी काले किए हैं, और हमारा कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। अब ये एक इंजन मिला है, वो कह रहे थे, रात को कह रहे थे कि आपको हम एक इंजन दे रहे हैं, गाड़ी दे रहे हैं, नई कश्ती दे रहे हैं। जब सुबह हुई तो कुछ भी नहीं इधर, आवाम बहुत परेशान है। इधर 5 मौजे हैं, मौजा आलम खां, दिलावर जस्सो का, मौजा नबी बख्श, मौजा रामू का, और ये मौजा जो है पुरानी कपूरी, मौजा जांबा, इतने मौजे कमो बेश 10-12 हज़ार के करीब तादाद है जो औरतें हैं, बच्चे हैं, ये इधर फंसे हुए हैं। अब ये एक इंजन मिला है, इसको चला रहे हैं। देखो हमारे साथ इंतजामिया कुछ नहीं कर रही। ये ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਿਸ਼ਤੀਆਂ ਨੇ 11-12 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਲੈ ਲੈਣ ਤੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਹਕੂਮਤ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਕਿਸ਼ਤੀ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰੇ ਤੇ ਅੱਛਾ ਇੰਜਣ ਦੇਵਣ। ਸਾਡਾ ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਦਾ ਇੱਥੇ ਇੰਜਣ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਬਤਾ ਦਿਓ। ਇਹ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਸਾਨੂੰ ਜੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਾਵਨਗਰ, ਤਹਿਸੀਲ ਮਿੰਜਨਾਬਾਦ ਤੇ ਪੱਤਨ ਸਾਡਾ ਹੈਗਾ ਜੀ। ਸਮਸਕੀ ਪੁਆਇੰਟ ਸਾਡਾ ਇਹ ਹੈਗਾ ਜੀ। चम्मच का पॉइंट है जरा हाँ जी। अच्छा, यहाँ पर जो हिफाजती बांध था वो टूट चुका है? वो बांध कल का टूट चुका है सर। बहुत ज़्यादा पानी फ्लो ज़्यादा हो गया है, लोग बहुत ज़्यादा मुश्किलात है जिन घरों में पानी है। अच्छा, ये जो 10-11 हज़ार रुपया ले रहे हैं वो प्राइवेट कश्तियों वाले आप लोगों से ले रहे हैं? हाँ जी, वो प्राइवेट किश्तियों वाले ले रहे हैं। ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਕੀਮਤੀ ਸਮਾਨ ਹੈਗਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹਦਾ ਸਾਡੇ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਬੱਚੇ ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ। साहिवाल में सैलाबी पानी से फसलें तबाह, घरों में पानी दाखिल होने पर लोग नकल मकानी पर मजबूर हैं। इस हवाले से मजीद तफसील बताएंगे रिपोर्टर रना सदाम हुसैन। जी सदाम हुसैन, बताइएगा इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है, लोगों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहमद के बघेला में मौजूद हैं। गाँव की 7 आबादियाँ हैं, 2500 के करीब यहाँ से वोट कास्ट होता है। ये वही लोग हैं हमारे साथ, वोटर सपोर्टर, जो जिनके वोट से इक़्तिदार में लोग जाते हैं, हुकूमतें बनती हैं। आज वही लोग परेशान हैं। उनकी मदद के लिए ज़िला इंतज़ामिया की जानब से भी कोई ऐसे इक़दाम नहीं किए गए, सिर्फ फ़ोटो सेशन तक सिस्टम चलाया जा रहा है। वज़ीर आला साहिबा आपको खुश करने के लिए सिर्फ फ़ोटो बनाए जाते हैं, बाहर सड़कों पर दूर दराज कैंप लगा दिया गया। यहाँ पे कोई खुश्क चारा तो वंडा तो बड़ी मसाले हमने सुबह से सुनी है कि जी देगें बन रही हैं, खाना दे दिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर चिचौनी से हमारी मुलाकात हुई तो उन्होंने बताया था कि हमने बेड़े लगाए हुए हैं, हम लोग खाना बना रहे हैं, वसी तादाद में खाना बन रहा है मुख्तलिफ देहातों में। हमें अब तक मुराद के काठिया से लेके दादड़ा बाला मुतद्दद देहातों में जा चुके हैं, किसी जगह पे ऐसी कोई सहूलत नज़र नहीं आई जो इस आवाम को मिली हो। तो खुदा का खौफ करें अफसरान, वो जो झूठ का सहारा ले रहे हैं, ये लोग परेशान हैं। हम इनके पास पहुँचे हैं, ये इन्हीं की ज़बानी जानते हैं। हमारा फसलें सब कुछ तो बर्बाद पहले हो चुका, वो तो बात की बात है। हुकूमत में हमारे पास सबसे जो मेन प्रॉब्लम है, हुकूमत का कोई नुमाइंदा नहीं आया जिसने हमारे साथ कोई हमदर्दी का इजहार किया हो। हमारे पास अभी तक ये जो पानी है ये तकरीबन 20 फुट की बुलंदी पे है जिस पे हम वहाँ खड़े हैं। अगर कोई भी हुकूमती दाद रसी हमें होती तो हमारा ये हाल ना होता। हमारे बच्चों को अब शदीद ख़तरा लाक है, ठीक है, हम बहुत ही परेशानी की हालत में हैं, हम डूबने के तकरीबन करीब हैं। तो हमारे कोई दाद रसी के लिए, हमारी हेल्प के लिए किसी ने हमारे साथ ना रब्ता किया ना कंटेक्ट किया। मैंने आज एक तहसीलदार साहब जो हमारा इलाके का है उसको फ़ोन किया तो उसने कहा अल्लाह आपकी हिफाजत करेगा बस। अगर नहर तोड़ दी जाए तो मेरे ख्याल के मुताबिक ये आपके सामने जो पानी बह रहा है ये आगे जाएगा तो फिर ये गाँव मतलब बच सकता है, अदरवाइज़ कोई ऐसा हल नहीं है, कोई सूरत ऐसी है ही नहीं। अगर नहर टूट जाए तो फिर पानी आगे जाएगा तो फिर ये मतलब पूरा गांव बच सकता है, अदरवाइज कोई ऐसा हल नहीं। जिला इंतजामिया का बंदा आएगा जो देखेगा। वो 4 दफ़ा तो कॉल कर चुके हैं, वो टीचर साहब भी कर चुके हैं, भी सारे कर चुके हैं, कोई आने का तो नाम भी नहीं लेते, आगे कह देते हैं कि ठीक है जी अल्लाह आपकी मदद करेगा। ये अल्लाह इनकी मदद करे तो ये क्या कहाँ से आते हैं? ये हमारे ही टैक्सों के मतलब आते हैं। जब आते हैं कोई गंदा वगैरह या कोई मामला उठाने के लिए तो 2 मिनट लगाते हैं, अदरवाइज अभी तक तो कोई एक बंदा भी नहीं आया। चले वो अगर नहर में अगर शगाफ डालते हैं तो पानी आगे जाएगा तो फिर भी आ तो रहा है, लेकिन अदरवाइज कहीं ना कहीं जाएगा तो फिर चले गाँव तो बच सकता है ना। ये जो मुतासा गाँव के लोग हैं ये हंगामी हालत में है, तो जो ये बात वादों से या फ़ोटो सेशन से नहीं चलेगी, इस पे जो अमल दरामद करना होगा। डिप्टी कमिश्नर साहिवाल से गुजारिश है और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा, ये वो लोग हैं जिनके वोट से इक़्तिदार मिला, हुकूमतें बनी और आज ये लोग परेशानी में मुब्तला हैं। यहाँ पे इनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। जिसको कॉल करते हैं अफसरान जो है वो जवाब देते हैं कि अल्लाह आपका हाफिज़ है। अल्लाह तो हाफिज़ है ही है, फिर इदारे ख़त्म कर दें, अल्लाह पे छोड़ दें सारा सिलसिला।
तो इनकी मदद करें जी, ये मदद के ज़रूरतमंद हैं लोग, ये हुकूमत को और ज़िला इंतज़ामिया को पुकार रहे हैं अपनी मदद के लिए। तो लेकिन अभी तक यहाँ पे कोई ऐसा ज़िले का अफसर या कोई ऐसा बंदा यहाँ पे नहीं पहुँचा अभी तक। तो अपने चैनल के तवज्जुह से वज़ीर आला पंजाब आपसे अपील करता हूँ कि इन लोगों की फौरी फिलफौर मदद की जाए जी। क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट के अगवा बराए तावान सेल ने लाहौर में सर्च ऑपरेशन के दौरान मंशियात और ज़्यादती का शिकार और बेघर बच्चों को बाजियाब करके वालिदैन के हवाले कर दिया। बच्चों का ताल्लुक भावल नगर, ओकाड़ा और फैसलाबाद से है। बच्चों की तादाद 6 है, जहां उनके अगवा के मुकदमात भी दर्ज थे। तर्जुमान के मुताबिक बच्चों से ज़बरदस्ती मुशक्कत ली जाती थी, जबकि मुतासरा बच्चों और वालिदैन की माहिरीन नफ्सियात से काउंसलिंग भी कराई जा रही है। पिंडा मोहम्मद पनाह में MPA चौधरी महमूद अहमद ने DSP, AC और SHO के हमरा फ्लड रिलीफ कैंप का दौरा किया। कैंप में मुतासरीन के लिए खुराक, तिब्बी सहूलियात और मवेशियों के चारे का इंतज़ाम मौजूद है। उन्होंने इंतज़ामात पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि हुकूमत मुतासरा ख़ानदानों की हर मुमकिन मदद कर रही है और रिलीफ का अमल शफाफ अंदाज में जारी है। थाना निश्तर कॉलोनी के इलाके में पुलिस मुकाबले के दौरान जिना के मुकदमे का फरार मुलजिम गिरफ्तारी से बचने की कोशिश में अपने ही पिस्टल से फायर लगने से अज़ू खास से महरूम हो गया। जख्मी हालत में गिरने पर CCD लाहौर ने इसे गिरफ्तार कर लिया। कंगनपुर में दरिया सतलुज के सैलाब से देहात, कोठी, फतेह मोहम्मद, चब्बर और दाया सिंह हर चौकी शदीद मुतासिर। फसलें मुकम्मल तौर पर तबाह होने से जानवरों के लिए चारे की शदीद किल्लत पैदा हो गई है। इलाका मकीनों ने इंतजामिया के अदम तोजीही पर शिकवा करते हुए फौरी चारा और अद्वियात फराहम करने का मुतालिबा किया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर फ्लड रिलीफ कैंप्स में मुतासरीन को खुराक, रिहाइश, तालीम और कपड़े फराहम किए जा रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रजा और असिस्टेंट कमिश्नर इमदादी सरगर्मियों की निगरानी कर रहे हैं। मुतासरीन खुसूसन बच्चों और बुजुर्गों को तरजीही बुनियादों पर कपड़े और ज़रूरियात ज़िंदगी फराहम की जा रही हैं, जबकि इमदादी अमल में शफाफियत को यकीनी बनाया जा रहा है। कोट मठन में सीवरेज के गंदे पानी के बायस अहले मोहल्ला शदीद परेशान हैं। शहरियों ने आला हुकाम और अवामी नुमाइंदों से फौरी तौर पर मसला हल करने का मुतालिबा कर दिया। जी बिल्कुल, कोट मिठन बस्ती मोहेबली आज के दौरे जदीद में भी बुनियादी सहूलियात से महरूम है। हुकूमतें बदली, सियासी नुमाइंदगान बदले, नहीं बदली तो बस्ती मोहेबली की किस्मत ना बदल सकी। मेरे अकब में अगर कैमरामैन रियाज मुस्तफी से दिखा सके तो ये गंदा पानी का जोहर जो है वो तालाब की शक्ल इख्तियार किए हुए है। लोगों के घरों के जो ज़ेरे ज़मीन पानी है वो ख़राब हो चुके हैं। अहले मोहल्ला जो है वो बदबू ज़दा, ताफ़ुन ज़दा पानी से परेशान है। हमारे साथ अहले मोहल्ला मौजूद है, बात करना चाहेंगे। क्या कहेंगे, सेवरेज का निज़ाम दरम बरम है, सेवरेज के पानी की निकासी का मसला किन मुश्किलात का सामना, क्या कहना चाहेंगे? सर, मेरा नाम मोहम्मद अली है, बस्ती में बिल्कुल में रही हैं। और पाकिस्तान बनने से लेकर अभी तक हमारे जो है ना 16 के निशानियाँ लिए। एक तो हमारा सर निकासी का मसला, निकासी का सर बहुत मसला है। हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं सर, एक बच्चा सर मेरा भतीजा इस गंदे पानी से डूब गया था तकरीबन 3-4 साल पहले। तो सर आप देख लें सर, बहुत हमारे बुरे हाल है। बच्चों का इलाज करा कर हम परेशान हैं। हम सारे इंतजामिया और वज़ीर पंजाब से रिक्वेस्ट करते हैं हमें सर फंड दे जाएँ नाली और सोलन के साथ। जी, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहबा और दीगर हुकूमती नुमाइंदगान और आला अफसरान से अहले मोहल्ला मुतालबा करते दिखाई देते हैं कि यहाँ पे सेवरेज के निज़ाम को बेहतर बनाया जाए ताकि ये जो पानी का मसला है इन लोगों का वो हल हो सके। जी, समुंदरी में 2 नामालूम मोटरसाइकिल सवार डाकू खाद डीलर की दुकान से असले के जोर पर 85,000 रुपये लूटकर फरार हो गए। वारदात की CCTV फुटेज सामने आ गई। पुलिस ने कानूनी कार्रवाई शुरू करते हुए डाकुओं की जल्द गिरफ्तारी का दावा कर दिया। लेस्को ने अगस्त 2025 में बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान 4 करोड़ 80 लाख रुपए से जायद रिकवरी की। 5,762 केसेस में से 3,257 FIR दर्ज हुई और 50 बिजली चोर गिरफ्तार किए गए। कार्रवाई में 98 लाख से जायद यूनिट्स की चोरी पकड़ी गई और 24 करोड़ 91 लाख रुपए के डिडक्शन बिल्स जारी किए गए। CEO लेस्को ने कहा कि बिजली चोर कौम के चोर हैं, जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर सख्त कार्रवाई जारी रहेगी। सवाबी में पीपल्स पार्टी रहनुमा खानजादा अब्दुल कुद्दूस खान की रिहाइश गाह पर ज़ोहराने और इजलास का इनेकाद हुआ, जिसमें पार्टी ओहदेदारों ने आइंदा बल्दियाती इंतखाबात की हिकमत अमली पर तजावीज़ दी।
اجلاس میں اختلافات کے خاتمے اور تنظیم نور پر اتفاق بھی کیا گیا، جبکہ رہنماؤں نے کہا کہ ضلع ثوابی میں پارٹی کو منظم کیا جائے گا اور NA-19 میں بھرپور حصہ لیا جائے گا۔ کنٹریکٹر LDA واسا رانا سلمان نے بارشوں کے موسم میں اہم باتوں سے آگاہ کیا۔ مزید تفصیل بتائیں گے رپورٹر رانا ندیم۔ جی ندیم، بتائیے گا۔ اور ہمارے ساتھ موجود ہیں رانا سلمان صاحب، کنٹریکٹر LDA واسا۔ آئیے ان سے جانتے ہیں کہ وہ پروجیکٹ کی تکمیل میں کوالٹی پر خصوصی توجہ دیتے ہیں۔ جی وعلیکم السلام۔ تو بالکل ایسی ہے جو ہمارے سائٹ چل رہی ہیں آپ ان کو بھی دکھا سکتے ہیں۔ خصوصی ہمارے جو ہوتی ہے مٹیریل کا سب سے زیادہ ہم غور و فکر کرتے ہیں۔ باقی جو A to Z ہماری پہلے بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوئی ہیں میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ، A to Z چیزیں آگے ECSP کی ٹیم بھی چیک کرتی ہیں، واسا کے ساتھ چیک کرتے ہیں آگے ایک مٹیریل میں نو کمپرومائز۔ ٹھیک ہے سر، اس کے علاوہ آج تک جتنے بھی آپ نے پروجیکٹ مکمل کیے جی اللہ پاک کا شکر ہے، بہت زیادہ پروجیکٹ ہم کرتے ہیں ابھی تک، قابل تعریف ہیں، یادگار ہیں۔ یادگار ہیں، آج تک لوگ یاد ہی تو کر رہے ہیں، نہ یادگار ہوتے تو آج ہم کام کر رہے ہوتے۔ کیمرہ مین مزمل کے ساتھ رانا ندیم، نمائندہ اسپیشل ٹی وی۔ حیدرآباد میں پیپلز پارٹی کے رہنما شرجیل میمن نے ٹنڈو جام میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی عوام کی خدمت کو اولین ترجیح دیتی ہے۔ ان کے حلقے میں بنیادی ڈھانچے کی بہتری کے لیے پیور بلاک اسکیمز کے ذریعے سڑکوں کی تعمیر و توسیع سمیت متعدد ترقیاتی منصوبے مکمل کیے گئے ہیں۔ PS 61 کے 850 دیہات میں لائبریریاں، ہاؤسنگ پروجیکٹس اور دیگر فلاحی کام جاری ہیں۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ ترقیاتی اقدامات میں بھرپور تعاون کریں۔ ہمارے صحافی حضرات کی بہت بہت مہربانی کہ آپ لوگوں نے آج اس میگا ایونٹ کو کور، جیسے تو آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی عوام کی خدمت میں یقین رکھتی ہے، اور خصوصاً شرجیل میمن صاحب کا حلقہ ایک ماڈل حلقہ رہا ہے اس پورے ہمارے صوبے سندھ کا، جس میں ترقیاتی کاموں کو مسلسل 15 سالوں میں بہت زیادہ ترقیاتی کام روڈ کے، ہاسپٹلز کے، لائبریریز کے، بیسک ہیلتھ یونٹس کے، جابز کے، سندھ پیپل ہاؤسنگ فلڈ فیکٹریز کی SPHF کے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے گھر، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، اس کے علاوہ بے نظیر صاحبہ کے جو گھر بنے، اس کے علاوہ ہم نے یہاں پہ ماڈل ٹاؤن ایک باول زور میں بنایا ہے۔ لاکھوں کی تعداد میں ہم نے پیور کی سکیمز دی ہیں۔ آج کی اس ملاقات کا مقصد اور اس پروگرام کو ہم چاہ رہے تھے کہ ہماری میڈیا کے دوست کور کریں۔ ہم نے فیز 2 اپنے پیور سکیمز کا آج لانچ کیا ہے، جس میں ہم 10 لاکھ پیور حیدرآباد کے دوستوں میں بانٹیں گے انشاءاللہ۔ فیز 1 میں ہم نے 9 لاکھ پیور سکیمز دی ہیں، فیز 2 میں ہم ابھی 10 لاکھ دینے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ کچھ مہینوں کے بعد آخری فیز جو فیز 3 ہوگا اس میں بھی ہم 10 لاکھ پیور سکیمز دینے جا رہے ہیں۔ حیدرآباد میں ڈپٹی کمشنر زین العابدین میمن نے ڈائریکٹوریٹ آف انفارمیشن کا دورہ کرتے ہوئے ڈویژنل ڈائریکٹر شہزاد شیخ سے ملاقات کی۔ حالیہ سیلابی صورتحال اور ریسکیو ریلیف سرگرمیوں کو اجاگر کرنے میں محکمہ اطلاعات کے کردار کو سراہا۔ شہزاد شیخ نے بتایا کہ صوبائی وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن کی ہدایت پر فوکل پرسنز تعینات ہیں تاکہ سندھ حکومت کی کوششوں کو مؤثر انداز میں عوام تک پہنچایا جا سکے۔ چوچک میں سیلابی کیمپ میں ریاست، سیاست اور عوام ایک بینچ پر دکھائی دیے، جس سے متاثرین وقتی طور پر اپنے مسائل بھول گئے۔ مزید تفصیل بتائیں گے رپورٹر اصغر قادری۔ جی اصغر، بتائیے کہ اس وقت وہاں پر کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں فلڈ ریلیف کیمپ گورنمنٹ ہائی اسکول مپالکے میں، جو دریائے راوی کے پاس موجود ہے۔ یہاں پر 90 گھرانوں کے کم و بیش 600 افراد کو سیلابی علاقوں سے نکال کر لایا گیا ہے، جہاں پر ان کی رہائش اور کھانے پینے کا انتظام ضلعی اور صوبائی حکومت کے ساتھ ساتھ
मुखैर हजरात और मुख्तलिफ NGOs जिनमें अल खिदमत वेलफेयर सोसाइटी रिनाला खुर्द, अल मदीना वेलफेयर सोसाइटी, राना हामिद रज़ा अता रसूल नंबरदार मुपालके, चौधरी सजाद अनवर साबका चेयरमैन का तावन शामिल है। दिलचस्प बात यह है कि असिस्टेंट कमिश्नर रिनाला खुर्द मैडम अनम अली खां, जो कि पूरे सिस्टम को सुपरवाइज कर रही हैं, खुद बच्चों और औरतों में खुर्दनी अशिया तकसीम करती नज़र आ रही हैं। बच्चों के लिए कारी का एहतमाम भी किया गया है, जो बच्चों को कुरान पाक की तालीम दे रहा है। औरतों और बच्चों को मर्द लोगों से अलग कैंप में रखा गया है, जबकि तमाम मुतासरा अफराद को 3 वक्त खाना दिया जा रहा है, जबकि बच्चों के लिए जूते और कपड़ों का इंतज़ाम भी किया जा रहा है। मज़ीद आप अल खिदमत वेलफेयर सोसाइटी के रहनुमा सैयद नसीम मकसूद जाफरी और राना हामिद अता रसूल की ज़बानी सुनिए, देखें वो क्या कहते हैं इस बारे में। रावी मुतासरीन सैलाब के हवाले से मुपाल के हाई स्कूल में जो कैंप लगाया गया है, बिलाशुबा इसमें बहुत बड़ा जम्मे गफीर लोग जो हैं यहाँ पे मुतासरीन सैलाब यहाँ पे मौजूद हैं, और इंतज़ामिया माशाल्लाह बड़ी मुतहर्रक है। देख के खुशी हुई कि यहाँ एक बहुत बड़ा लोगों का जम्मे गफीर जो है उसको उनके खाने का इंतज़ाम करना, उनकी रिहाइशों का इंतज़ाम करना, उनके लिए आसानियाँ पैदा करना, ये बहुत बड़ा अमल है। मैं समझता हूँ कि ना सिर्फ असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू डिपार्टमेंट, तहसीलदार इनाला, म्यूनसिपल कमेटी, रेस्क्यू 1122, सुथरा पंजाब और तमाम इदारे जो हैं मुतहर्रक हैं, और ये देख के बड़ी खुशी हुई कि कानून नाफिज करने वाले इदारे भी जो हैं अपनी ज़िम्मेदारियां सर अंजाम दे रहे हैं। इसी तरह तमाम सिविल सोसाइटी, देहातों के लोग जो नंबरदार हजरात हैं, उनको भी देख के बड़ा हमें खुशी हुई कि ये लोगों का दर्द महसूस करते हुए यहाँ पे आए हैं और अपने हिस्से का दिया जलाने में मसरूफ़ हैं। ये सारा अफेक्ट हो चुका है, और जो मुतासरीन हैं इससे उनके माल मुआशी और जो घरों के अंदर लोगों को हम निकाल के मुख्तलिफ पॉइंट्स के ऊपर ले आए हैं। अभी भी हम मुपालके के अंदर मौजूद हैं, जहाँ में अब एक बड़ा रिलीफ कैंप असिस्टेंट कमिश्नर रिनाला साहबा की सरबराही में लगा हुआ है। कल परसों DC साहब भी आए हैं, DPO साहब भी आए हैं, और जितने भी मुतासरीन थे जो अंदर कोटों के अंदर बैठे वो सारे हमने निकाल लिए हैं, और इधर बहुत अच्छे इंतज़ाम हैं और लोगों की बड़ी अच्छी देखभाल की जा रही है। और इसमें तमाम अदारे जितने भी हैं, हम सबका शुक्रिया अदा करते हैं एज ए कम्युनिटी होने के नाते। असगर कादरी हमें अपडेट कर रहे थे। सजावल में दौला दरिया खान पर पुल के करीब हसास बंदों पर मरम्मत के लिए पत्थर तो उतार दिए गए, ताहम काम शुरू ना हो सका। ये सब आखिर क्या मामला है, तफसील बताएंगे रिपोर्टर इमदाद पठान। जी इमदाद, बताइएगा। जी बिल्कुल, दरिया सिंध में दौला दरिया खान पुल के मकाम पर इस वक्त छोटी सतह की सैलाबी सूरत हाल है, जिसके बायस ज़िला सजावल के 3 नहायत ही हसास बंद ख़तरे की जद में आते हैं। MS बंद पर पिचिंग के लिए पत्थर डाले जा रहे हैं। याद रहे कि 1928 में कोट आलूम के मकाम पर यह बंद टूटा था, फिर 2010 में सुरजानी बंद टूटा था। दोनों मरतबा पूरा ज़िला सजावल डूब गया था। उसके बाद 2022 में सुरजानी बंद के से सीपेज हुआ था। उस वक्त उस मकाम से 10 लाख क्यूसेक का रेला सैलाबी गुजरा था, लेकिन बड़ी मेहनत और जद्दोजहद के बाद उसे बंद किया गया था और बंद टूटने से बच गया था। अब एक बार फिर सैलाब के ख़तरे के पेश नज़र MS बंद बचा बंद पर पत्थर उतारे जा रहे हैं। इस सिलसिले में सूबाई वज़ीर व फोकल पर्सन भी मोहम्मद अली खान मलकानी, डिप्टी कमिश्नर सजावल जाहिद हुसैन रिंद मुनार के मकाम पर बंद का दौरा कर रहे हैं। वहाँ पर आबाशी अमला उसे ब्रीफिंग दे रहा है। इस मौके पर आइए उनसे बात करते हैं कि उनका क्या कहना है। और अभी भी वहाँ पे जितना पत्थर पड़ा हुआ है, स्टोन है, आप वहाँ पे देखें, मशीनरी देखें। 2020 में जो है हमारे ये बंद हैं वो 4 फुट रेज़ हुए हैं, जो पहले बंद से उनसे 4 फुट ऊपर हुए हैं। और काफ़ी हम समझते हैं कि 60% हमारी जो बैंक्स हैं उन पे स्टोन पिचिंग हुई है, तो बहुत सारा काम हुआ है। अगर आप ये कहते हैं कि भाई काम नहीं हुआ, तो ये मैं उसके साथ एग्री भी नहीं हूँ और तरदीद भी करूँगा कि काम बहुत हुआ है। हम कोशिश भी कर रहे हैं और अल्लाह बेहतर करेगा। अल्लाह में उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला ये पानी खैर से ये हम जो है वो 13 से 15 के बीच में यहाँ से सुजावल से जो है वो 13 से 15 के दौरान और 10 से 12 की या 13 तक
اس کی جو ہمارے پاس ڈیٹا ہے آج تو اس وقت 240 کے قریب پاس ہو رہا ہے کوٹی ڈی ڈاؤن سے، اور کیونکہ یہ طے ہوگا کہ گڈو پہ کتنا پہنچ رہا ہے، اس حساب سے وہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ اس کو فورسی کر رہی ہے، تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ 6 سے 8 لاکھ یہاں سے پاس ہو سکتا ہے۔ آپ نے صوبائی منسٹر و فوکل پرسنٹ محمد علی خان ملکانی، ڈپٹی کمشنر سجاول زاہد حسین رند کی باتیں سنی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ تمام اداروں کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، حساس بندوں پر بیچنگ کا کام جاری ہے۔ اس وقت دریائے سندھ میں دلہ دریا خان پل کے مقام پر تقریباً 2.5 لاکھ کا ریلا پانی جو ہے وہ گزر رہا ہے۔ انشاءاللہ 6 سے 7 لاکھ کا ریلا بخوب آرام سے۔ لاڑکانہ میں دریائے سندھ کے مقام عقل بند پر ہنگامی بنیادوں پر کام جاری ہیں۔ حکومت سندھ کی ہدایت پر ٹیمیں روزانہ وزٹ کر رہی ہیں، جبکہ پی پی ایچ آئی کی جانب سے میڈیکل کیمپ اور موبائل وین کچے کے متاثرین کی مدد کے لیے تیار ہیں۔ اس موقع پر ڈی جی ہیلتھ ظہیر الدین میمن، ڈی ایچ او شوکت آبڑو اور دیگر حکام نے صورتحال پر خصوصی گفتگو کی۔ مہربانی، میرا نام ڈاکٹر ظہیر الدین میمن ہے، میں ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل ہوں۔ میرے ساتھ شوکت آبڑو صاحب جو ہے نا وہ ڈی ایچ او ہے لاڑکانہ، سائن نصر اللہ صاحب ہے ڈائریکٹر صاحب ڈاکٹر نصر اللہ۔ ہم آج وزٹ کرنے آئے ہیں۔ ہم نے جو ہے نا کل میں سکھر میں تھا، تو سکھر کے 3 ڈسٹرکٹ سی ایم صاحب بھی تھا، کھوٹکی، سکھر اور خیرپور کا وزٹ کیا تھا، اور آج 5 ڈسٹرکٹ کو وزٹ کر رہے ہیں۔ اس کو مقصد یہ ہے کہ ہماری پریپریشن اس حساب سے ہے کہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ جو ہے نا وہ ابھی آئی ڈی پیز آئی نہیں ہے، پانی کا اتنا ریلا گزرا نہیں ہے، لیکن پھر ہم پہلے ہی پریپیئر ہو گئے، جس میں ہم ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا پی پی ایچ آئی والے ہیں، اور ریہیبلیٹیشن والے ہیں، اور پی ڈی ایم اے والے ہیں، تو یہ سب مل کے ہم کام کر رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ جہاں بھی آئی ڈی پیز آئے، جو بھی جن اسکولوں میں آئے، وہاں تو ہماری کیمپیں لگے گی۔ ابھی بھی ہماری 3 ولنریبل ایریاز میں کیمپیں ہیں، 10 ہماری موبائل کیمپیں اس لاڑکانے کی، باقی ہر ڈسٹرکٹ میں تقریباً 3، 4، 5 کیمپیں ہے ہی ہے، تو وہ اس بند کو دیکھ رہی ہے۔ ہمارے پاس ایکسیس میں میڈیسن موجود ہے، جو اسینشل میڈیسن بولتے ہیں، زیادہ تر اے ایس وی، سنیک بائٹ کے، اے آر وی، اور دوسری ویکسینیشن بچوں کی وہ بھی اویلیبل ہے۔ ہیپاٹائٹس کی اسکریننگ ہو رہی ہے، وہاں ملیریا کی اسکریننگ ہو رہی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پی پی ایچ آئی کی گاڑی کھڑی ہے، وہاں پہ لیبر روم بنا ہوا ہے بہت اچھا۔ اگر کوئی آئی ڈی پیز آ جاتا ہے جس کو عورت کو لیبر پین ہے یا وہ ڈیلیوری کرنا، وہ یہاں ہو جائے گی۔ تو یہ ہمارا ایک چین بنا ہوا ہے، پوری سندھ میں بنا ہوا ہے، پورے آل دی ڈسٹرکٹ۔ یہ میں اس 2 ڈویژن میں ابھی آیا ہوں، ماشاءاللہ ان دونوں ڈویژنوں میں ڈی ایچ اوز کا بہت اچھا کام ہے۔ ہم یہی سمجھتے ہیں کہ اللہ خیر کرے، پانی جو ہے نا وہ آرام سے یہاں سے گزر جائے، لیکن اگر کوئی ایسی کنڈیشن ہو گئی تو ہم ہیلتھ والے۔ اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں صرف اور صرف اسپیشل ٹی وی۔